लास्ट तक सुनना, पेट पकड़कर हंस पड़ोगे। एक दिन टीचर ने पूछा, बताओ पृथ्वी गोल क्यों होती है? छात्र बोला, ताकि घूमने में मजा आए मैम। टीचर गुस्से में बोली, और पढ़ाई में मजा क्यों नहीं आता? छात्र बोला, क्योंकि वो सीधी होती है, घूमती नहीं। आगे जानने से पहले जो इस वीडियो को 3 सेकंड्स में लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा, उसको 1 घंटे में किसी से पैसे मिलेंगे। 3, 2, 1, go! टीचर बोली, अब तुम्हें पढ़ाने के लिए मुझे भी गोल घूमना पड़ेगा।